हाँ जी, राम राम। आज है भारत भ्रमण को मेरा 35वां दिन और अभी मैं भाई आगे जान लग रहे हैं दूधसागर, जो कि बढ़िया फेमस बता हुआ वाटरफॉल है। बाकी मैं तो आपको फिर भी पानी है अभी तक, और बाकी आगे जा रहे थे देख खावा था ने जुड़ा रहो और एक दो जगह और घूम। हाँ भाई, इन्हें ध्यान है के बारे में मान तो कहीं था लोकेशन दिखाओ, गूगल पर दिखाओ, उन्हें बुझा। टिकट वगैरह ले गए, चल पड़े अभी ऊपर। और इतने अपन लाइफ जैकेट भी लेनी पड़ा है। आगे टिकट का साग लगभग 560 पर पर्सन शेयरिंग में पे करना पड़ेगा। उसके बाद में अंग के लोग बोले जाएगा और भी मैं शेयरिंग में जाए तो 15 से फर्क है। आप पर्सनल ले तो कम से कम 15 से फर्क पड़ेगा। बाकी तो जरूर खाने खावा की